नमस्कार। सफ़रनामा का पहला ब्लॉग में आज हम नाहरलगुन से गुवाहाटी जा रहे हैं और मनीष के तरफ से आप सबको गुड मॉर्निंग। हाउ आर यू गाइस। हमारी गाड़ी लग चुकी है प्लेटफॉर्म पे। प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे हम लोग हैं अभी। प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे हम लोगों का आज का टिकट विस्टाडोम कोच है। ये हमारा ट्रेन लगा हुआ है प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे और गाड़ी खुलने का टाइम 6:50 का है। ड्राइवर साहब ऑलरेडी आ चुके हैं और अब हम अपने गंतव्य स्टेशन पे गुवाहाटी जाने के लिए तैयार हैं। सो गाइस, तो अब हम नाहरलगुन से गाड़ी हमारी खुलने वाली है और अर्नब हमारे साथ जुड़ेगा अभी 5 मिनट में और उसके बाद हम लोग कंटिन्यूस आपको स्टेशंस के बारे में बताएंगे कि कौन कौन से स्टेशन आएंगे और उसके बाद हम लोग मिलते हैं ब्रेक के बाद। तो गाइस, हमारा ट्रेन अब खुल चुका है और हम निकल पड़ रहे हैं अभी अपना ट्रेन। हम लोग गुवाहाटी में 12:30 तक पहुंच जाएगा। अभी वेदर भी बहुत अच्छा है, हम लोग आनंद लेते लेते अभी पहुंचूंगा। अब हमारे टीटी सर आ गए हैं हमारे साथ। ही इज़ लुकिंग डैशिंग और हम लोग पूरा जा रहे हैं आनंद लेके, पूरा ये वेदर का मज़ा लेते लेते हम लोग निकल पड़े हैं गुवाहाटी की तरफ। और ये अपना सुंदर, आप एक बार बाहर भी दिखाइए, पटरी की तरफ ऊपर से हम लोग जा रहे हैं। ठीक है, तो नाहरलगुन से ट्रेन खुल चुका है। ब्यूटीफुल सनराइज। मस्त लग रहा है। देखिए सन कैसे छिप गया है पेड़ के पीछे। अभी वेदर भी ऐसा है कि पूरा फॉगी वेदर भी थोड़ा सा है, तो सन का जो रिफ्लेक्शन आ रहा है वो भी पूरा एकदम स्कैटर्ड वे में आ रहा है पूरा। ठीक है, बगल में ग्रीनरीज भी है। आप यूट्यूब में पोस्ट करोगे ना? आप पोस्ट करें बताना। ये हमारा पहला स्टॉप है नाहरलगुन के बाद और हम हर मोती जंक्शन में हैं और अभी यहाँ से ट्रेन खुल चुका है। अगर मेरी कोई प्रोनाउंसिएशन में गलती हुई होगी तो माफ़ करना भाइयों। और एक साइड आप देख सकते हो कि पूरे पहाड़ की रेंज है और दूसरी साइड प्लेन है। तो बेसिकली जो पहाड़ की रेंज आपको दिख रही है, ये जो आप पहाड़ देख रहे हैं वो अरुणाचल में है और अभी हम असम में हैं। तो वो जो रेंज है वो अरुणाचल प्रदेश है और ये जो प्लेन्स है बेसिकली इसको प्लेन्स बोलते हैं।
तो अपना IRCTC से अभी ब्रेकफास्ट हम लोग को दिया है, सर्व किया है। तो किलोस का कॉर्नफ्लेक्स मिला है, साथ में गरम दूध, दिस इज़ द हॉट मिल्क, अपना ब्रेड्स, बटर है, जैम है, जैम दिया है, और एज़ यूजुअल वेज कटलेट्स। तो अब हम लोग इसका मज़ा लेते हैं और उसके बाद आगे मिलते हैं। राइट। सो गाइस फाइनली हम इंजन जो था वो हटा दिया गया है और अब हम लोग विस्टा डोम का मज़ा लेंगे और असली मज़ा अब चालू होगा। असली मज़ा सबके साथ, सबके साथ खुश कर सकते हैं। पीछे नहीं है, उधर पीछे नहीं है, नहीं है। अरे जनरेटर है बाबा, जनरेटर है वो। जनरेटर है तो बीच में है। पीछे इंजन नहीं है, उस जनरल बोगी है वो देख क्या होता है। वही ये इंजन वहाँ से खोल तो फिर जाएगा। हाँ, ये इसलिए तो सुमन। सो फाइनली इंजन हमारे पीछे से हटा दिया गया है। अब जो 1 घंटे की जर्नी है उसमें हम लोगों को क्लियर विज़न मिलेगा क्योंकि इंजन जा चुका है। तो विल ब्रिंग यू सम ब्यूटीफुल शॉट्स फ्रॉम द विस्टा डोम। जैसे इसको डाउनलोड करेंगे ना ऐप में जाके रिवर्स कर देंगे। ये तो मुझे याद ही नहीं था। चल छैया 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 डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। तीन डॉक्टर को दिखा देगा। नहीं नहीं अभी तो 40 तक तो गया वो। पवन है क्या? अरे अरे तेरे को 2-2.5-3 लाख रुपए। हाँ उसके बाद हम लोग करेंगे। ठीक है 1 लाख के अंदर ना मोटा मोटी चीज तक मिल जाएगा। अभी सेंटोस है। ठीक है ठीक है। मेल डाल देना एक बार। कुछ 1 रुपया नहीं लगाया। ये सेंटोस खरीदा ना। ठीक है भाई। वो रेड कलर में गाड़ी नहीं है क्या? अरे कब देगा कब भाई? क्रेटा तो मेरा ट्रिपल का है। सही उसको बेच दिया। बेच भी दिया। कौन होनी किसी होची कोता है? अभी जब साइड हैंड होने के बाद में बेच दिया था। ओ बाबा 31 कोण जादू रो छोड़ी आसीबो। दिक्कत आ रही थी ऊपर। और आसान नंबर था ना। मतलब गोटे फ्लोर तो दे। इसको आप आधा स्ट्रेट में 90 डेज से ज़्यादा नहीं। अरे तो ब्रिक वर्क तो स्टार्ट कर। राजस्थान तो रखता हूँ। प्लीज प्लीज प्लीज। तो एक है आपका ये इनोवा, ओके। फॉर्च्यूनर है वो मैंने पिछले साल बेच दिया। इसका इतना मेंटेनेंस है ना इसका इस फ्लाईओवर का इसका हर करीब 50 लेबर इसी पे काम करना है। इसका निकलते ही इसका सारे बोर्ड चेक करते पर डे दिन में 6 बार वाइब्रेशन होता है ना, वाइब्रेशन तो रहता है। सिंगल रिवेट है ना, रिवेट जो है हावड़ा ब्रिज के टाइप देखना मुझे हावड़ा ब्रिज देखा आपने? नहीं देखा। सस्पेंशन ब्रिज है। डेट बोला अनिल को बोला मैं मीटिंग लीड करने के लिए। मैं बोला कि भाई आंदोलन का डेट आज के तुम एक उस तरीके से बोला उसको 12 तारीख कर
और इन दो मीटिंग करके उसको आगे करके और 18 तारीख बोलবে हम तो 18 तारीख করে দিয়েছে কোন মাস জানুয়ারি वो लीड कर रहा है मैं बोला उसको नेक्स्ट मंथ शिलोंग शिलोंग नहीं शिलोंग বাংলা বানাই